हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है नई वीडियो के साथ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटन करी रेसिपी। दोस्तों मटन बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। आज हम बनाएंगे बहुत ही चंगेजी स्टाइल से मटन करी रेसिपी बनाने वाला हूँ। चंगेजी मटन करी रेसिपी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमने यहाँ पर ½ kg मटन लिया है। बिल्कुल फ्रेश मटन लिया है जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसको जो है 4-5 बार पानी से वॉश भी कर लिया है। इसके जो अंदर बाल या जो गंदगी होती है उसको बाहर निकाल दिया है हमने। अच्छे से 4-5 बार वॉश कर लिया है। और उसके बाद हमने जो सामग्रियाँ ली हैं वो इस प्रकार हैं। ये हमने लिया है एक टमाटर, जिसे बारीक कटिंग कर लिया है छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर। 2 से 3 हरी मिर्ची, जिन्हें हमने बारीक कटिंग कर लिया है। ये एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसे भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर कट कर लिया है जैसा कि आप देख रहे हैं। ये 2 छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर लिया हमने यहाँ पर। और ये यहाँ पर 3 छोटी चम्मच धनिया पाउडर लिया है। ये 15 से 20 कलियाँ लहसुन की, जिन्हें हमने बारीक पीस लिया है। और ये हमने 1.5 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। मटन के अंदर हल्दी कुछ ज़्यादा ही डालते हैं, इसलिए हल्दी की मात्रा हमने 1.5 चम्मच ली है। ये नमक है फ्रेंड्स, स्वाद अनुसार डालेंगे। ये 2 बड़ी चम्मच सरसों का तेल लिया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल या जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ में लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज हम सब्जी बनाने वाले हैं कुकर के अंदर। मटन चंगेजी मटन जो है वो कुकर के अंदर बनने वाला है। तो गैस को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये कुकर हमने जो है गैस को स्टार्ट कर लिया है और कुकर बिल्कुल गर्म हो चुका है। कुकर के अंदर सबसे पहले डालेंगे हम तेल। ये देखिए, तेल डाल दिया है। और तेल को जो है 2 से 3 मिनट तक बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है। तो जो ये तेल है सरसों का तेल, ये जो धीरे धीरे गर्म हो रहा है, इसको बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है हमें। क्योंकि मेन खास जो है तेल का ही ध्यान रखना पड़ता है मटन बनाते समय। क्योंकि जो अगर तेल कच्चा रह गया तो मटन का स्वाद है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों, तेल गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे प्याज। ये प्याज डाल दिए हैं। प्याज को बिल्कुल अच्छे से ब्राउन होने देंगे। चम्मच से इधर उधर कर देंगे प्याज को। और अब जो है हरी मिर्ची डालेंगे इसके अंदर। ये हरी मिर्ची डाल दी हमने। और इन प्याज और हरी मिर्ची को बिल्कुल अच्छे से ब्राउन होने तक पकाना है। खुशबू आने लगी है। प्याज और हरी मिर्ची जो है वो फ्राई हो चुके हैं। अब डालेंगे टमाटर। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब 2 से 3 मिनट तक जो है गैस को मीडियम फ्लेम पर रखना है। देखिए, गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे और मसाले जो ये प्याज टमाटर और हरी मिर्ची है, इनको बिल्कुल अच्छे से पकने देंगे, फ्राई होने देंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे हल्दी पाउडर। और हल्दी को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। हल्दी को बिल्कुल अच्छे से पकाना है दोस्तों, इस बात का खास ध्यान रखें। देखिए, हल्दी जो है वो धीरे धीरे पक रही है। अब डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। तो ये यहाँ पर नमक डाल दिया हमने और नमक को भी मिक्स कर देंगे। चंगेजी मटन बनाने की विधि बहुत ही आसान होती है दोस्तों, और बहुत ही स्वादिष्ट भी बनता है। और कुकर के अंदर आप बहुत ही आसान विधि से चंगेजी मटन बनाने की विधि बता रहा हूँ। ऐसी विधि आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी। बहुत ही स्वादिष्ट मटन बनकर तैयार होने वाला है। तो वीडियो को बीच में स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आप लोगों के लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप भी थोड़ा बहुत कीजिए कॉर्पोरेट, और मेरी वीडियो पर खास ध्यान रखिए। तो अब डालेंगे हम इसके अंदर मिर्ची पाउडर। इसको मिक्स कर देंगे मिर्ची पाउडर को बिल्कुल अच्छे से। देखिए, मिर्ची पाउडर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। कलर बहुत ही शानदार कलर आने वाला है। अब डालेंगे धनिया पाउडर। इसको भी मिक्स कर देंगे।
थोड़ा सा पानी डाल देंगे, आधी कटोरी पानी, ताकि मसाला जो है वो चिपके नहीं। ये देखिए मसाला जो है वो धीरे धीरे पक रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं मसाला बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। अब डालेंगे लहसुन का पेस्ट, और थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दिया है और मसाला जो है वो पककर तैयार हो चुका है। बहुत ही अच्छा कलर आया है। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले का कलर देखिए, बहुत ही अच्छा कलर आया है, बहुत ही गाढ़ा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अब 2 से 3 मिनट तक इसे जो है पकाएंगे। मसाले को बिल्कुल अच्छे से मसाले को पकाना है, मसाले को कच्चा नहीं रखना हमें, इस बात का भी खास ध्यान रखना है। ये देखिए दोस्तों, मसाला जो है वो तेल को छोड़ने लगा है। इसका मतलब जो मसाला है वो पककर तैयार हो चुका है, तेल को छोड़ दिया है मसाले ने। अब इसके अंदर हम डालेंगे मटन। ये देखिए मटन डाल दिया है और इस मटन को जो है बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले के अंदर। ये देखिए बहुत ही शानदार तरीके से मटन बनकर तैयार होने वाला है दोस्तों। और देखिए मसाले के अंदर बिल्कुल अच्छे से चम्मच को लगातार चलाते रहेंगे, चम्मच को लगातार चलाते रहेंगे हम। और अब इसको 4 से 5 मिनट तक बिल्कुल ऐसे ही जो है लगातार चम्मच को चलाते रहेंगे और मटन जो है वो अच्छे से मसाले के अंदर फ्राई हो जाए। ये देखिए बहुत ही गजब का मटन बनकर तैयार होने वाला है। बहुत ही अजीब सा स्वाद होगा इस मटन का, तो आप वीडियो में बने रहें दोस्तों लगातार। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें 4 से 5 मिनट तक हो चुके हैं और बिल्कुल जो है मटन जो है मिक्स हो चुका है मसाले के अंदर। अब इसके अंदर हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर लगभग हम इसके अंदर आधा लीटर पानी डालेंगे। ये आधा लीटर पानी हमने इसके अंदर डाल दिया है और इसको भी मिक्स कर देंगे बिल्कुल अच्छे से। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब ऊपर से जो है ढक्कन लगा देंगे कुकर के, और ढक्कन लगाने के बाद 4 से 5 सीटियों लगवाएंगे। तो वीडियो में बने रहें। ये देखिए फ्रेंड्स, कुकर को हमने ऊपर से ढक्कन लगा दिया है और अब 4 से 5 सीटें लगने देते हैं इस कुकर के। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने कुकर की जो है 5 सीटियाँ लगवा दी हैं और मटन जो है वो लगभग बनकर तैयार हो चुका है। अब जो 4-5 मिनट तक हम खुले मटन को, जो कुकर को खुले को ही मटन पकाएंगे, ताकि जो पानी इसका है, एक्स्ट्रा पानी है, वो कम हो जाए, पानी जल जाए, इसलिए ग्रेवी भी बहुत ही अच्छी बन जाए। तो 4-5 मिनट और पकाना है अभी से हमें, तो वीडियो में लगातार बने रहें। अब इसके अंदर हम डालेंगे धनिया, जो हरा धनिया होता है वो डाल देंगे, ताकि इसका स्वाद जो है वो दुगुना हो जाए। ये देखिए हरा धनिया हमने डाल दिया है और इसको भी मिक्स कर देंगे और 4-5 मिनट तक मटन को ऐसे ही पकाएंगे। बिल्कुल ऐसे चम्मच को लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसका पानी जो है वो कम हो जाए और ग्रेवी बहुत ही अच्छी बन जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, पानी जो है वो धीरे धीरे कम हो रहा है और ग्रेवी बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है। मटन ग्रेवी बन जाएगी अब इसकी। तो ये देखिए पानी जो है धीरे धीरे कम हो रहा है, वाष्प के रूप में जो है पानी ऊपर उड़ रहा है। इसको 2-3 मिनट तक और पका लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, जो मटन है वो बनकर लगभग पूरा ही तैयार हो चुका है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं। तो प्लीज़ आप भी थोड़ा मेरे लिए कुछ
सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं चैनल को। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको पसंद ना आए तो डिसलाइक कर देना। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।